देखो, एक स्टॉक लैम्बो कार का मॉडिफाई एग्जॉस्ट बता के पुलिस वालों ने इस लैम्बो हुराकन कार पर चालान कर दिया। एंड ये सब होने के बाद इस लैम्बो कार के ओनर ने पूरी न्यूयॉर्क सिटी पर ही केस ठोक दिया। बिकॉज ट्रैफिक रोड पर गियर अप डाउन की वजह से लाउड साउंड निकालना एक जायज सी बात थी, लेकिन इस चीज को पुलिस वालों ने नाजायज बता के 3 बार चालान कर दिया। पहली बार $800 का, सेकंड टाइम $1700 का एंड तीसरी बार हद ही कर दी $2700 का चालान करके। बिकॉज ये लैम्बो कार V10 के नेचुरल इंजन के साथ सभी गवर्नमेंट टेस्ट एंड पेपर्स को पास करके ही मार्केट में लॉन्च हुई थी। एंड बार बार चालान होने की वजह से लैम्बो ओनर ने सोचा कि भाई स्टॉक कार पर भी गवर्नमेंट चालान कर रही है तो फिर चलाएं क्या, जिस पर लैम्बो ओनर ने पूरी न्यूयॉर्क सिटी पर ही केस ठोक दिया। लेकिन बाद में पुलिस वालों ने बताया कि ऐसा हमने नहीं, नॉइस कैमराज ने कैप्चर किया था।